क्या हर बार सांप ही नेवले से मारा जाता है या सांप भी नेवले को मार सकता है? सांप और नेवले की दुश्मनी सदियों से चली आ रही है और जब भी इन दोनों का आमना सामना होता है तो शुरुआत होती है खूनी लड़ाई से। एक ऐसी लड़ाई जिसमें किसी एक का मारा जाना निश्चित तय है, लेकिन सांप अपनी हार पहले से ही मान के चलता है क्योंकि सांप अपनी जान बचाने के लिए लड़ता है और नेवला उसे खाने के लिए। इसीलिए हर बार सांप मारा जाता है। लेकिन क्या सांप का जहर नेवले की बॉडी पर असर नहीं करता? नेवले को जितनी बार भी सांप काटने की कोशिश करता है उतनी बार ये इसके वार से बच जाता है और अगर सांप काट भी ले तो भी नेवले को कुछ नहीं होगा क्योंकि इसकी बॉडी सांप के जहर से लड़ने वाले एंटीडोट को खुद ब खुद बना लेती है। मतलब सांप चाहे कोई भी हो, नेवले की बॉडी में किसी भी सांप का जहर असर नहीं करता।